हेलो फ्रेंड्स, इलेक्ट्रॉनिक वर्ल्ड में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक्सटेंशन स्विच बोर्ड कैसे बनाया जाता है। सभी घरों में 4 से 5 मोबाइल होता है और उसको चार्ज करने के लिए सॉकेट कम पड़ जाता है। तब हमें एक्सटेंशन बोर्ड की जरूरत पड़ती है जिसमें 3-4 चार्जर लगाया जा सके। तो आइए जानते हैं कैसे बनाया जाए। सबसे पहले 3x4 का बोर्ड ले लीजिए जिसमें 5 सॉकेट लगाया जा सके। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, इसमें मैंने एक स्विच और 4 2-पिन सॉकेट लगाया है। सभी 2-पिन सॉकेट और स्विच को बॉक्स में लगा लीजिए जैसे वीडियो में दिखाया गया है। सबसे पहले हम लाल तार लेंगे फेस के लिए। जैसा कि वीडियो में दिखाया गया है, लाल वायर को 2-पिन सॉकेट के एक पिन में जोड़ दीजिए जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। फिर लाल वायर को 2-पिन सॉकेट में जोड़ने के बाद आप उसमें से एक वायर स्विच की एक पॉइंट पे जोड़ दें जैसा कि वीडियो में आप देख रहे हैं, और स्विच के दूसरे पॉइंट से लाल वायर को जोड़ के बॉक्स से बाहर निकाल लें। मतलब कि लाल वायर को सबसे पहले आपको स्विच के एक पिन पे जोड़ना है। फिर उस स्विच के दूसरे पिन से आप जितने भी सॉकेट हैं उनके एक पिन पे लाल वायर कनेक्ट कर देंगे।
जितने भी 4 2 पिन सॉकेट है जिनका दूसरा पिन खाली है, उन सभी को आप काले वायर से जोड़ दें और आखिरी वाले पिन से एक काला वायर बॉक्स से बाहर निकाल लें। काला वायर न्यूट्रल के लिए होता है, ये ध्यान रखें। एक बार आप फिर से वीडियो में देख लें कैसे कनेक्शन किया गया है, सेम वैसे ही आप भी कनेक्शन करिए। फिर सभी सॉकेट और स्विच के पेच को चेक कर लीजिए कि सारे पेच अच्छे से टाइट हों, कोई भी ढीला ना हो। और जो सॉकेट और पिन को आपने बोर्ड पे कसा है वो सारे नट भी चेक कर लीजिए कि अच्छी तरह से कसे हों और वो ढीला ना हो। इसके लिए आप ग्लू गन से ग्लू भी लगा दीजिए। अब आपका बोर्ड तैयार है। सारे पेच को एकदम अच्छे से बाहर से बंद कर लीजिए और अब आप अपने बोर्ड में जितने भी चार्जर हैं लगा के उसको चेक कर लीजिए कि प्रॉपर आपके चार्जर ऑन हो रहे हैं या नहीं। बोर्ड को चेक करने के लिए सबसे पहले हम सिर्फ लाल वायर को फेस में लगाएंगे। ध्यान रहे सिर्फ आपको लाल वायर को फेस में लगाना है। उसके बाद आपको स्विच ऑन करना है। फिर जितने भी सॉकेट हैं उनके एक पॉइंट पे फेस आएगा जिसे आप टेस्टर से बारी बारी चेक कर लें। अगर दोनों पे फेस आ रहा है तो आपने वायरिंग गलत की है। फिर से आप वीडियो देखें और फिर से उसको सुधार करके फिर से चेक करें। ध्यान रहे सिर्फ एक ही पॉइंट में टेस्टर जलेगा, दूसरे पॉइंट में नहीं जलेगा। दूसरा पॉइंट काला तार से जुड़ा होता है जो न्यूट्रल के लिए होता है। ध्यान रहे कि आपको काले वायर वाले तार में लाइन नहीं मिलेगी, सिर्फ आपको फेस वाले में लाइन मिलेगी। अगर सॉकेट के एक पॉइंट में लाइन आ रही है तो आपका बोर्ड सही है। अगर दोनों में लाइन आ रही है तो आप फिर से वीडियो देखिए, फिर से वायरिंग करिए। अब आपका बोर्ड तैयार है, आप उसे यूज़ करिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।